हेलीकॉप्टर इधर रहेगा और कार इस साइड रहेगा और ट्रैक्टर यहाँ पर रहेगा। अरे भाभी जी, आप तो हार गए। देखिए कैसे हम जीतेंगे। ट्रैक्टर इधर रहेगा और कार इस साइड रहेगा और हेलीकॉप्टर यहाँ पर रहेगा। अरे रोहित, तुम्हारा तो एक सही है। दोस्तों, आप लोग हमको यह गेम को जीताने के लिए इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। कार इधर रहेगा और यह ट्रैक्टर इस साइड रहेगा और यह हेलीकॉप्टर यहाँ पर रहेगा।